हाँ तो भाई लोगों, ये आवाज बंद कैसे हो गई थी? हाँ तो भाई लोगों, भाई ये वीडियो में आपकी आवाज गूंज कैसे रही है? इसको बोलते हैं इको साउंड इफेक्ट। इसको बनाते कैसे हैं? बहुत आसान है, चलिए हमारे साथ बनाना सिखाते हैं। तो सबसे पहले कैपकट को ओपन करना है और एक न्यू प्रोजेक्ट फाइल ले लेनी है और अपने वीडियो को सेलेक्ट करना है और जहाँ पर भी आपको इको साउंड लगाना है वहाँ पे वीडियो को स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट वाले वीडियो का एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर देना है। ऑडियो को एक्सट्रैक्ट करने के बाद वॉइस चेंजर पे चले जाना है और इको साउंड इफेक्ट को लगा देना है। बस तैयार है आपकी ये वीडियो। बाकी ऐसे वीडियो के लिए फॉलो फॉर मोर।